हम आ चुके हैं ये जलप्रपात, बहुत बड़ा जलप्रपात छत्तीसगढ़ का। और हम देखेंगे, बहुत बारिश भी हो रहा है तो इसलिए हम बड़ा छाता लाए हुए हैं, क्योंकि छोटे छाते में काम नहीं चलेगा और ये दोनों काम आ जाता है, चलने में भी और कुछ देखोगे सांप वगैरह उसको मारने में भी काम आ जाता है। इसलिए मैं बड़ा छाता लेके आई हूँ और बारिश बहुत तेज हो रहा है। और जलप्रपात आपको दिखाएंगे, आप लोग भी देखिएगा जलप्रपात। बरसात के समय बहुत खूबसूरत लगता है जलप्रपात और हम देखने आए हुए हैं। आ जाओ आ जाओ। हाँ हाँ, टूट गया झोपड़ी है। जाओ या आज जल तक रह गया।